मेरा पोता कितना अच्छा है। रुको, मैं तुझे चिकन खिलाती हूँ, इधर दो मुझे। मम्मा, दादी के साथ ऐसा सलूक क्यों करती हो? दादी के चमचे जाओ तुम। मेरा पति तो पहले आपका गुलाम था और मेरे बेटे को भी अपना गुलाम बना लिया। इस तरह के नाटक कैसे कर लेती हूँ नौटंकी बुढ़िया। बस भी करो मम्मा, उधर देखो दादी रो रही है। आज के बाद तुम इस बुढ़िया के आस पास भी नजर आए, देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ। तुम्हारी इतनी जुर्रत